अगर आप पुरानी खांसी से परेशान हैं तो हमारे पास एक्यूप्रेशर में LU11 नाम का एक पॉइंट है, हमारे इंडेक्स फिंगर के टॉप पे मिलेगा। मैंने जहाँ डॉट लगाया है आपको 2 से 3 बार यहाँ सॉफ्ट और डीप प्रेशर देना है और यहाँ पर बियोल मैग्नेट का वाइट वाला पार्ट स्किन से टच करा देना है। ट्रीटमेंट दोनों हाथों में लगेगा, लेफ्ट में भी और राइट में भी। रात को लगाकर सो जाएं और सुबह इसको हटा दें। डिवाइन केयर की एक्यूप्रेशर ट्रीटमेंट बुक जिसमें 400 से भी ज़्यादा प्रॉब्लम के ट्रीटमेंट दिए हुए हैं, उसमें वॉल्यूम 1 के 72 पेज पर ये ट्रीटमेंट दिया हुआ है। आप इस बुक और इन मैग्नेट्स को हमारी वेबसाइट पर जाकर ऑर्डर कर सकते हैं, जो कि divinecareofficial.com के नाम से है।